तो भाई सुपरमैन के सिल्वर एज की पावर्स जानकर तो तुम दंग रह जाओगे। तो ये बात है सुपरमैन कॉमिक्स के वॉल्यूम 1 इशू 41 की, जहां पर सुपरमैन ने मिस्टेक से इतना हार्ड स्नीज किया था, इतना हार्ड छींका था कि पूरे प्लैनेट्स ही इधर उधर हो गए थे। हाँ, मैं सच कह रहा हूँ। लिटरली में उसने अपनी सिर्फ एक छींक से पूरे सोलर सिस्टम को हिला दिया था। साला ये क्या बचकांड हरकत है। लिखने से पहले सोच तो लेते कि तुम क्या लिख रहे हो। माना कि वो गॉड लाइक सुपर हीरो है, पर इसका मतलब ये तो नहीं कि वो अपनी छींक से पूरा सोलर सिस्टम हिला देगा। साला बकचोदी की भी एक हद होती है। शुक्र है मूवीज में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। तौबा, आंखों से तो खून निकल जाता। तो मेरे चैनल पे ऐसी ही और सारी अमेजिंग वीडियोस हैं। अगर तुम्हें तुम्हारी लॉइस लेन चाहिए तो तुम्हें सुपरमैन की कसम इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो।